हेलो गाइस, चल रही में गरम गरम प्याजा भाजा। जो प्याजा खाए गले आपका ही में आ जाए। ये तो बहुत पुराना दुकान है। कलेचा के इलाका का सिलामपुर मियाँ पाड़ा में ये दुकान तो है। ये तो बहुत पुराना दुकान है। एकदम गरम गरम प्याजा भाजा चल रही है। रमजान महीना का तो रोजा, रमजान का महीना में तो प्याजा देखने का कोई रिहाई भी है। और इधर चल रही है गरम गरम चाह। इसका क्वान्टिटी देख कितना गाढ़ा दूध है। एकदम गरम गरम चाह, फ्रेश चाह।